कैसे आप सब लोग, होप करता हूँ बढ़िया ही होंगे। तो आज अपनी गाड़ी की होने वाली है थर्ड सर्विस, व्हील सर्विसिंग। दिखा देता हूँ आपको मैं किलोमीटर। ये रहा कुछ किलोमीटर, 1,31,204। प्रेशर हो चुका है कम। तो करते हैं चाबी बंद और करते हैं आज का ब्लॉग शुरू। तो कैसे आप सब लोग, होप करता हूँ बढ़िया ही होंगे। और अपनी थर्ड व्हील सर्विसिंग होने जा रही है अपनी गाड़ी की, जो कि 1,30,000 के समथिंग आपको दिखाई दिया मैंने, और आपको दिखाता हूँ मैं वर्क इन प्रोसेस। ये देखिए पापा, बंटी और हमारे मैकेनिक भाई साहब। जैसा कि आप जानते हैं पिछली बार भी इन्होंने करी थी, पहले से थर्ड तक इन्होंने अपनी गाड़ी की सर्विस करी है, व्हील सर्विस। तो सेकंड सर्विस अपनी गाड़ी की हो चुकी है। आई बटन में आपको उसका लिंक दे दूंगा। उसमें कुछ ज़्यादा चेंज करा नहीं था इन्होंने। ऑयल फिल्टर, डीजल फिल्टर, एड ब्लू फिल्टर और मतलब नॉर्मल सर्विस करी थी बस। धोते तो ये है नहीं गाड़ी अपनी बाइक वगैरह, ठीक है। तो चलो मिलते हैं आगे, दिखाता हूँ आपको कैसे क्या ग्रीस वगैरह निकलता है अपनी गाड़ी में, कैसे क्या कंडीशन है टायरों की। जैसे तो अपन टाइम टू टाइम करवाते रहते हैं और करवाना भी चाहिए। तो चलो मिलते हैं फिर ग्रीसिंग के टाइम। पूर्ण जोर आजमाइश चलते हुए ये पापा, व्हील बोल्ट खोलते हुए। खोलो खोलो, ये अब लगेगी ताकत। ये दिस वर्क इज वेरी हार्ड। सर्विसिंग के टाइम थोड़ी सेफ्टी का ध्यान रखें। तो आपको दिखाता हूँ मैं कुछ छोटी मोटी सेफ्टियाँ, जैसे कि ये क्योंकि गाड़ी हैंड ब्रेक पे रहती नहीं है, फ्री रहती है बिल्कुल। और इसको ऐसे गैप ना रखें, पूरी तरीके से चिपकाएं, नहीं तो गाड़ी जेक से उतर जाएगी। ये हो चुका अपना पहला टायर बाहर। अभी टीम टप खोल के देखते हैं कैसा क्या ग्रीस निकलता है गाड़ी में से। वो पिछले का भी हो रहा है। पहली रॉड निकल चुकी है। हाँ, दूल्हे में नहीं रखना, जल्दी हो जाएगी। नीट एंड क्लीन। तीसरी सर्विस है, 1,31,000 किलोमीटर। चौथी तो 1,80 पाएगी। घूमो बढ़िया काम तमाम। तो हब वगैरह खुल चुका है। मैं और बल्टी कहते हैं नाश्ता वास्ता लेने, इधर खड़े हैं, नाश्ता पानी चल रही है। तो अपन यूज़ करते हैं पेंसिल कंपनी का ग्रीस। वो रही ग्रीस की बाल्टी जो कि खुल चुकी है। और ये रहा स्कैनर, कुछ निकला है। ये हो रहा है अब डाउनलोड, देखते हैं कुछ मिलता है कि नहीं। पेंसोल का ग्रीस दिखाना जरा। पेंसोल कंपनी का ग्रीस, स्लिप वाला एनामोल ट्यूब। इलियट भाई मैकेनिक कहाँ से? रतलाम से। महिंद्रा कंपनी ऑफर करना चाहे, एक नंबर मैकेनिक है, रोड साइड है, बाकी अच्छा काम करके देते हैं। नहीं, एक नंबर काम है। 3 बार की व्हील ग्रीसिंग करी है, बहुत शानदार, व्यवस्थित खोल फिटिंग, पूरे कपड़े की साफ सफाई के साथ। 600 का और कुछ चीज़ रह गई थी तो दोबारा करना पड़ेगा, और पैसे हमारे लगे थे। ये देख लो, यही इंसान है। इनकी गांड बहुत फटती है वीडियो बनाने से क्या। रिजमॉल की फिटिंग चल रही है, लेकिन ब्रेक नहीं पकड़ा गाड़ी में। एकदम समस्या अगले ब्रेक में, बार बार ब्रेक पकड़ने की, जब भी टायर खोलो ब्रेक पीछे चढ़ चुका है जैक और चल रहा है अपना काम। खोलो कि चल आप हमारे सस्ते मैकेनिक। अरे बहुत नया तुम्हारा कपड़ा दे दो। जल्दी बोल।
आकर अभी बेड में पानी भी चेक करना पानी। कोई नहीं, अभी हम तो बता देते हैं हम कैसा क्या ग्रीस निकला? शानदार पेंसोल कंपनी का ग्रीस। साइड इसमें लगता है ट्राले का पाना। रियर व्हील कंप्लीट, बस टायर लगाना। बता दे अपने आप हो जाएगी, तो अपने आप हो जाएगी। रबड़ का किले लगा है। आगे दोस्तों इस गाड़ी में एक नई समस्या सामने आई है, वही जो मैंने पहले भी बता रखी थी इसके आरपीएम की। तो इसका वीडियो मैं अभी आपको डालता हूँ, देखो स्क्रीन के बाद देखते आप क्या दिक्कत है। अब कंपनी वालों को पहुँचाइए वीडियो, देखते हैं क्या सोल्यूशन निकालते हैं, वो भी आपको मैं बताता रहूँगा। व्हील सर्विसिंग तो अपनी चल ही रही है, तो मैंने सोचा याद आया तो आपको भी याद करा दूँ। और वीडियो देखिए आप। ये गाड़ी चालू है और आरपीएम इसका बढ़ा हुआ है। रेस पे पाऊँ नहीं है तो भी इतना आरपीएम बढ़ा हुआ है इसका, यहाँ तक है और इतना बढ़ा हुआ। ऊपर नीचे हो रहा है। देखो पूरा एक पे आ गया। ये देखो हिल रहा, कांटा हिल भी रहा है। ये देखो तो जो पाँव कुछ भी नहीं दे रहा, पाँव दूर ही। रेयर ड्राइवर साइड व्हील खींचो। यस क्वालिटी ग्रेड। ओ शाबाश। हंसता गाड़ी वाला ही है देखो। वो क्या करेगा उसमें? माल वाले ने माल भरा, उसने क्या ऐसा ही होता है। डीजल में डाला 200 लीटर नासिक से आने का। अब कर रहे हैं। क्या वजन नहीं, 3 किलो वजन जुगाड़ करता है। टाइम से टाइम ग्रीस भी तो करवाते हैं। अरे यार अंदर तो ग्रीस ही नहीं है उसमें, अपने के तो गिले निकल रहे पूरे। देखो और अपना गाड़ी वाले भाई साहब नए आए। अब अगला ड्राइवर साइड का व्हील खुलने की तैयारी, पिछला हो गया कंप्लीट। तो चलो खुलने के बाद देखते हैं इसमें क्या निकलता है।